यार, अपने भारत में ट्रेन का लेट होना तो जैसे एक रस्म बन गया है ना? अब ये ट्रेन नंबर 04453 को ही देख लो। ये मानसी जंक्शन से नई दिल्ली के लिए चलती है। बेचारे पैसेंजर्स इंतजार करते रह जाते हैं और ट्रेन बस आती ही रहती है। घंटों की देरी तो आम बात है। लोग कहते हैं ये सब पुराने रेल मंत्री पीयूष गोयल जी की देन है। आपको क्या लगता है? क्या सच में उनकी गलतियों की वजह से आज भी हमें ये सब भुगतना पड़ रहा है? कमेंट्स में बताओ यार।